एहन नौकर के रख लेलहुँ एको गो काज ढंग से नहीं करे छे। एक तो कान के छे बहिरा, कहे छे कुछो करे छे कुछो। एहन नौकर आइ काल्हि मिले छे कहाँ बगैर पाई वाला नौकर। एक टाइम खाना दे छे, दू टाइम कपड़ा दे छे, ऐसे कम वाला कोई मिलबे नहीं करे छे। करबे कि यहाँ में गुजारा करे पड़ते, जेहने छे तेहने न रखबे। पाई दे के टका दे के केकरा रखो, टको तो आइ काल्हि बेची ले छे नौकर। तंग तवा भए गेलो केतऽ गेलै मालो जाल फेलकै कि नहीं फेलकै? अरे केतऽ गेला रे बहिरा? की कहै छियै मालिक, हैया आबै छी, गोबर उठा लै छी। नहीं बादे में उठा चलू। की कहलियै मालिक? तो माल के सानी पियलही? केकर नानी मर गेलै? और माल के सानी खुलही? माल के सानी कथी? माल के पानी पियलही? पानी माल के पानी पीबै? माल और माल के पानी पियलही? माल के ए भगवान, कनी एक बेर और कहियो न। माल के माल जे छै दूरा पर बान्हल खुट्टा में, ओकरा पानी पियलही? हाँ पिया देलियै। पानी पुआ देलही? हाँ। भोजन देलही? सानी सानी लगा देलही? हाँ सानी लगा देलियै। की कहलियै? अच्छा ठीक छै, जो हमरे माल जाल पर देखैत रहे। हमरा कन दिमाग अस्थिर रहे, तते पेरै छै तू हमरा। जो हमरे माल जाल के देखैत रहे। पाल तो माल के उम्हरे देखत रहे, हमरा दिमाग के गरम नहीं करना, स्थिर हो जाए दिमाग। माल के जो देखत रहे उम्हरे। खीर खेबै? ओ भगवान, और माल नहीं बुझे छी? ये माल खुट्टा पर बान्हल छै, जकरा भोजन देली हन ओकरे देखत रहे। हमर दिमाग गरम भए गेल तो कते पेरे छै हमरा। अच्छा ठीक वो छै। हमरे माल के देखत रहे। अच्छा ठीक छै, जाइ छी। जो अभी नहीं है हमरे में। अयो गुलशन कनी हमर भगना छथिन, ओकरा बोलाउ दियौ तो। आय की कहलियै? गुलशन हमर भगना छथिन, कनी ओकरा बोलाउ तो। फुरचन यौ। अच्छा मालिक के। हाँ कनी की? बजाउ तो। की? हमर भगना छथिन, कनी बोलाउ। माने जलना छै? भगना कनी ओकरा बोलाउ। ढलना भगना छथिन, ओकरा कनी बोलाउ। ओ भागिन। हाँ ओकरा कनी बजाउ। बोलाओ बोलाउ हम किया मालिक के बेलाऊ? बोलाउ। हम छी ओकर मामा, कनी बोलाउ। अच्छा हम आबै छी आउ। लेने आबै छी। ठीक छै। मालिक यौ, ओ गाड़ियो बाहर आबियो ने। बोलो दरवाजा पर एगो मांगे वाला आयल छै। मांगे वाला? हाँ पैजामा मांगे छै। पैजामा मांगल तू? हाँ भीख मांगा छै रे? हाँ। अच्छा रुक जा, हम लेने आबै छी। कपड़ा नहीं छै ओकरा पहने ले? पहने छै बढ़िया पैंट शर्ट। पैजामा कहै छै पहनबै? हाँ। अच्छा रुक जा, हम लेने आबै छी। पेनहेला पैंट ने तैयार भए गेलै। पैजामा तो हम सब नहीं पहने छियै। फुल पैंट छै, जो यह जादी है। हमरा जे छै साल में एगो दै छियै मांगे वाला के, एते बढ़िया हमहू लेब नहीं का। अच्छा तोरो एक बेर है ना, नवका शर्ट पे दुनू सिला देबो। अच्छा ठीक छै। मालिक पैजामा नहीं पहने छै तो ओ पैंट देलक हन। पैंट ने मामा के बजेले आओ। रामा के मामा के बजेले आओ। पैजामा के की करिए वापस? हाँ वापस ले जाओ। आ तब की कहबै? ओरा बजेले आओ। कहाँ या घाव? हमरा मालिक दवाई नहीं बेचे छै। अयो दवाई ले यो, मालिक के बजेले आओ। कबे आके मामा आलन। चाउर लेबे पाव ना, हुनका बजेले आओ। पाव कहाँ हम सब खाई छियै यो? पाव ने, हुनका बजेले आओ, बोलेले आओ।
बोले ने आओ। हाँ हाँ अच्छा ठीक है, हम ले जाओ। हाँ इनका ले जाओ। अच्छा ठीक। मालिक यो, बाहर आवियो ने। आओ बाहर। ओए, बुका के खा जा। यो ओए, आइयो मांगे वाला छे। अच्छा सोचे छे मतलब कखनो कहै छै पाव, कखनो कहैया पैर में या घाव, कखनो कहैया एक पाव लेनो चार, आ जनु शायद लास्ट में करके 3 बजे में आओ। तोरा ठीक से सुनाई नहीं दै छौ एक बेर में? से कहाँ सुनाई दे छे? चल हम देखे छियै के छै, चल चलू तई की करिए? गला घर में रख दै छियै। रख दियो। सुन जो तो हवेली पर बजे ना ओते आबै छियै हमहू जो। बेला दिया है। अरे हवेली पर बजे निया। डेली एक के दिन ले। हवेली पर अपन जे हवेली छै ना, जहाँ कुर्सिया लगल छै, ओइ साज होय छै। हाँ ओते बजे ना। हवेली। हाँ हवेली जे छै पुरनका वाला, ओते बजे ना जो। और नीप दिया। अरे जे छै ना, जे एलो हन ना भेट पड़े ओकरा बजे निया हुआ। बोले ना आओ। अरे बजे निया, ओते बजे निया, ओकरा ले ओते बजे निया हवेली पर जो। अच्छा ठीक छै, आबै छी। जल्दी आ जो। हाँ, ओतय एबै ने? हाँ ओते आबै छियै। ठीक छै, हम जाइ छी। मालिक बोलेला कहन हवेली पर। हाँ एक तो पर जे छै अहाँ बैसू, हम मालिक के बजे न आबै छी। हाँ बजे ने आबै छै। बैसू, हम बजे न आबै कहाँ छी। गेलै रे बहिरा? आया मालिक कहाँ छै रे? आइया छै। कहाँ? आइया प्रणाम। तो अपन बड़ भेगना छै हमर रे, तो दिमाग उमाग नहीं छौ। कहाँ छै के छै हमर भेगना है रे? ई फेकना छै ओइ टोला वाला? नहीं रे हमर भेगना छै, हम एकर मामा छियै। घाव से कबाय। अरे भेगना छै, हमर भेगना छै, हम मामा छियै एकर। गांव से हमरा भेंट करे ले एले हन। गांव से ला। हम मामा छियै एकर, हमर भेगना छै। भेगना तोरा दिमाग नहीं दै छौ भगवान कनियो? छै। तब आओ बस हमरा पता छै, कहै छै कखनो चोकर छै, भिख मंगा छै। हिनका कहै छथिन, कहै छी कुछ तो सुनै छै कुछ। की बताओ भेगना, इनके नौकरो कहाँ मिले छै? दू टाइम खाना के सब बाजे या फूस। अरे हम दोसर बात करे छी, तू तेसर बात करे छी। अच्छा ठीक छै। तू शांत रह, यहाँ पर काम कर। सुन ना, जो मजलूम के दुकान चल जो, आ वहाँ से एगो ठंडा ले आए हैं बड़का, और गिलास ले लिए हैं। अंडा ओकर ठंडा पानी पिए वाला ठंडा जो होय छै ना, ठंडा डंडा आनू मारबा। ठंडा पिए वाला ठंडा। गंदा कहत त मारबो करत, गंदा की करते? ए सुपर करे छी रो, ठंडा नहीं बुझे छी तो गंदा अखन की करबै? ठंडा कहै छथिन लोग आवेला, ठंडा पिए वाला ठंडा, दुकान से, मजलूम के दुकान से। ओ पिए वाला। हाँ ठंडा। हाँ ठंडा अखन नहीं मिलत। पिए रो, चाय पीबै। गर्मी में लोग चाय पीते, ठंडा लेके जो ना, हमर नाम के मालिक कल को ठंडा दै ले। दुकानदार के पटक दल कैसा पूछे बीमार। अखने घंटा पहले चाहिए लोग जो चाहिए लेके जो। बनबे पड़त। आ पियो फेको में लाओ। नहीं रो, अपना घर में गिलास होते रहो। अपने पियो फेको जानने रही ओय में लाओ। ना गिलास जो है ना, धुआं शीशा गिलास होते, उमी तो वह में ले आने तो जो पियो फेंक में जल्दी लेके जो। अच्छा ठीक छै, रुको हम आबै छी। जल्दी। सब ठीक छै ना घर पर? हाँ घर पर सब ठीक छै, कुशल मंगल छै। आबे में दिक्कत नहीं ना भेलो? नहीं कोई दिक्कत नहीं। ओ काका ने बहो, ओ फुलचंद काका तो कहे छै ने बना बा, आ तू आवे ना बा। हमरा बचबे छ बउआ। हाँ सब आदमी आओ, सब आदमी आओ। तेरा भाई रे, तू तो तते लेटो से। अब बैठ। ये बैठ। ये हमर भेगना छै। यह छथिन भाभी। चाय लाबा कहाँ चल गेले लोग? हैया मालिक आबै छी, बन गेले है। 1 घंटा भए गेल, 1 घंटा पर चाय आबै छै। कते? रख चाय रख यहाँ। रखो। हाँ लिया।
तू पीबी तो हम देखबै देखबी कि पीबी की करबै बैठ यहाँ बैठ अबे से आती हो सब हम जाइ छी सब आइए हाँ रह जा ना कल चल नहीं जाए नहीं अभी चल जाओ चाय बहुत टाइम से तोरा चाय पियल भेलो है ना आय चाय खत्म नहीं भेलो हाँ तो जो हमर भेगना के छोड़िया पहुंचाया चा फेर बनाओ अभी ये पिलिए से हमर खत्मो नहीं भेले चाय ना भेगना के रास्ता के पहुंचाया घर के जो रास्ता के छोड़िया गाड़ी पकड़ा दी हमर भेगना के डर होय हाय गाड़ी पकड़ा दी है कदुआ लावे जते ताजपुर करुआ तेल अरे ताजपुर जते कदुआ लावे ले गाड़ी पकड़ा दी है बेनीपुर में जो पकड़ा देबै हाँ गाड़ी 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 कोनो गाड़ी पर बैठा दिए चल जेते अभी हम कहाँ से नारी लइए माथा के खा जो भाई हमारा तू तो भाई कहीं के नहीं रह देवे भाई अरे गाड़ी पकड़ा दिए गाड़ी घर जेते हम जाइ छी अच्छा मन कान वाला साड़ी छै ले ना ओ देखना फोटो तोरा वो देख के हम अपने जाइए कौन खेल जोतबै ये भाई बुझलियो बहरा बते नहीं होते हम अपने कने जाए ना गाड़ी पकड़े ना आवे छी जो माल जाल के ते एकन सरिया के जो मामा रह जाओ खुद चल जेबै हां खुद चल तो जेबै चल हमको छोड़ दे छोड़ आगे चलो कोई बात नहीं जो माल जाल के देखे सही से हम आवे छी हमरा लेटो भेज देते आवे में अच्छा ठीक जाइयो हम हाँ जाओ माल जाल के खुआ दे बढ़िया से पूरा धन का तो माल के खाना खिला दिए अच्छा जाइयो हम हाँ ठीक है अगर आपको ये चैनल पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें ताकि मैं आपके लिए नए नए ज्ञानवर्धक वीडियोस हमेशा लाता रहूं। आप अपने सुझाव नीचे दिए गए ईमेल आईडी पर भी सेंड कर सकते हैं। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।